सांस लेंगे, बस। मैंने पहला सेशन किया तो पहले सेशन में दर्द कहाँ जा रहा था? नीचे तक था। अभी ज्यादा किस तरफ है? अभी ये बस ये साइड इधर ज्यादा है, नीचे कम हुआ है। हाँ, नीचे कम हुआ है। आज कहाँ है? आज यहाँ ऊपर है। आज ऊपर ऊपर है। यहाँ ये ना। फ्री कर। सांस लेंगे मैम, छोड़ेंगे, लेंगे मैम, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, खोलेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, बिल्कुल फ्री करेंगे। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, रिलैक्स, फ्री करेंगे। सांस लेंगे, छोड़ेंगे सांस, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, सांस लेंगे, ब्रीद आउट, सांस लेंगे, ब्रीद आउट, ब्रीद आउट। धीरे धीरे उल्टा लेट जाए। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, छोड़ेंगे, टर्न दिस साइड, मेरी तरफ टर्न करेंगे, आधा घूमते, फेस इस तरफ करेंगे, ये वाले पैर को फोल्ड करेंगे, इसको सीधा करेंगे। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, रिलैक्स। वन मोर, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, ये वाला इधर दर्द जा रहा है ना, ये सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, रिलैक्स। छोड़ेंगे, सांस लेंगे, सांस लेंगे, बस। दोनों पैर ओपन करेंगे, पास लाएंगे, दोनों पैर पास लाएंगे और पास लाएंगे, पास लाएंगे, खोलेंगे दोनों पैर बाहर, बाहर खोल देंगे, गैस है पेट में इस तरफ, देखो इधर। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, बिल्कुल ढीला छोड़ेंगे मैम।
सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे। रिवर वॉक करके। हाँ सर बताइए। अब बेटर लग रहा है क्योंकि वो आपको मैडम पैर में देखो, पैर कमजोर कर लिया आपने, एक पैर कमजोर हो गया अपना।